गुड मॉर्निंग क्लास, दिस इज़ योर इकोनॉमिक्स क्लास ऑफ क्लास 9th. टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट द वेरी फर्स्ट चैप्टर, द स्टोरी ऑफ अ विलेज पालमपुर. सो व्हेन यू ओपन योर बुक यू विल गेट द वेरी फर्स्ट पेज वेयर एट अ ग्लांस इज मेंशनड, एंड इन एट अ ग्लांस यू विल गेट टू नो दैट व्हाट आर द पॉइंट्स व्हिच वी आर गोइंग टू कवर इन दिस चैप्टर. ओके, सो बिफोर स्टार्टिंग आई वुड ब्रीफ दिस पर्टिकुलर प्लेस पालमपुर. क्यों वी हैव टेकन दिस नेम एंड वी हैव टेकन दिस विलेज. सो फर्स्ट ऑफ ऑल दिस प्लेस पालमपुर इज़ हाइपोथेटिकल. देर इज़ नो एक्सिस्टेंस, देर इज़ नो एनी प्लेस नेमिंग पालमपुर एनी वेयर. एंड सेकेंड, हियर बाय दिस प्लेस देर आर सर्टेन थिंग्स विच आर मैंशनड, the you know the activities, the economical activities which are taking place in a village, and how people are working, how they earn money, how they are using their money to achieve more wealth. So by starting this chapter we'll get to know these many things, and what your task would be to relate this topic, to relate this chapter and all the you know farming and non-farming activities in a broader aspect in context of India. So this place Palampur is a village where the major economical activity is farming or the agriculture. Apart from this, they perform some more activities which are called the non-farming activities, such as a small-scale manufacturing, poultry, dairy, sugarcane crushing, oil seed. These are the activities which go simultaneously. But their major and the most important factor is the production. Now, we'll study the construction of the village, how this village is connected to the neighbors. So this place Palampur is well connected with the neighbors. It has a very good and very strong transportation. It has all means and mediums of transportation, including buses and cars, vehicles, public transports, two wheelers. So these are the things how this village Palampur is connected to the neighboring cities and neighboring towns and mandis also. Okay, so we've got to know till now that the transportation facility is pretty strong in Palampur. Now coming to the village construction, the village Palampur has 450 families, as it is mentioned in your book, and out of those 450 families, 1/3 of the total population comes or falls under the underprivileged section or the scheduled caste section. Means 1/3 of the population is underprivileged, they are poor, they don't have much land to produce their own, and 80 houses are there who are the major landlords. These 80 families contains 60% of the total land, or the 60% of the total production falls under these 18 families. Now, as I've made it clear that 80 houses are there who falls under the rich category. So they have a very lavish life. They have their own production houses. They have their own land to produce. They have their own lavish vehicles and other transport mediums and other machineries to make their production high. Along with that, we'll get to know in further, there are some more facilities which this particular place avails, that is the schools. Education of this place is pretty good. This place has one primary school, one middle school, one high school, and one government health center also. So, and this government health center includes homeopathic and allopathic medicine, and they have doctors also who are practicing regularly in the village. So the transportation, the education, the health facility is very strong in this village. Now, this village has, till now we have studied that these things makes this place very much visible and very much strong in a broader aspect. Kaise? Jab transportation acha hai, that means they can move easily. They don't feel any hurdle to, you know, sell their product in outer market. They can ask, they can for the products, they can educate their children in certain way. They have a good hospital facility also.
So this was the construction of the village. Now we'll come to the very next page, that is organization of factor of production. You know, so the major aim and the objective of production is to provide goods and services to the people as per their demand and requirement, you know. So goods have to be produced before they can be consumed, and all those who help in making of goods and services are known as producers. So the production could be based on two things: first, goods, and second, services. Goods are things which can be consumed easily, services which we cannot consume, which we avail, but that physical contact is not possible. Suppose if you have gone to the market and you've brought a piece of bread, you've ate it, that means the bread was a kind of product which you've ate, you consumed it. But when it comes to services, when you go to the restaurant, you feel when you enter there is a person who is to open the doors, and in that way the person is not giving you something which you can touch, but yes, the respect which he shows to you or he opens the door for you, it shows a kind of services which these restaurants are providing you. So that is the example of goods and services. Now coming to the when such activities result in valuable and useful thing, this is called production of goods. So it may be a very small safety pin or an aircraft, for example. Activities of farmer producing rice, wheat, sugarcane, workers in a factory manufacturing cloth, etc., are considered as production of goods. Okay? Now, activities like medical treatment by a doctor, coaching by a teacher, services of a tailor, ये सारा आपका आया प्रोडक्शन ऑफ सर्विसेज. तो अभी तक हमने जो पढ़ा, इसमें हमने एक विलेज को पढ़ा जहाँ पर कि जो विलेज है वो ट्रांसपोर्ट उसका बहुत स्ट्रॉन्ग है, और अब वो ट्रांसपोर्ट के मीडियम से बाकी के जो उसके नेबरिंग टाउन है, नेबरिंग गांव है, वो उसके साथ कनेक्टेड है, जहाँ पर कि वो अपने जो भी प्रोडक्ट, जो भी अपना प्रोड्यूस है, जो भी उसने एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस किया है, उसको वो बाहर बड़ी मंडी में ले जा कर के बेच सकते हैं, जहाँ पर कि उसका सेलिंग प्राइस हाई है और इससे उनको बेनिफिट होगा. इसके अलावा ट्रांसपोर्ट मीडियम स्ट्रॉन्ग होने के और भी बेनिफिट्स हैं. दोज हु आर वर्किंग आउट, जो लोग बाहर काम कर रहे हैं, दैट इज़ मोर इजी फॉर देम टू एक्सेस देयर प्लेस इजीली. उसके साथ साथ एजुकेशन अच्छा होने का बेनिफिट क्या है कि वहाँ पे जो जो क्वालिटी ऑफ स्किल्ड ह्यूमन रिसोर्स है वो ज़्यादा होगा. मतलब अगर वहाँ पे शिक्षा अच्छी है तो ज़्यादातर लोग कैसे होंगे, वो स्किल्ड होंगे, ठीक है, वो कुशल होंगे. और हॉस्पिटल फैसिलिटी अच्छी होने से वहाँ का जो लाइफ स्पैन है वो बढ़ेगा. उसके बाद हमने पढ़ा प्रोडक्शन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन. बेसिकली जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, इनको वी कैन डिवाइड इनटू फोर पार्ट्स. फर्स्ट इज़ लैंड, सेकंड इज़ लेबर, थर्ड इज़ फिजिकल कैपिटल, एंड फोर्थ इज़ एंटरप्रेन्योर. ठीक है, ये फोर पार्ट्स होते हैं जिस पे प्रोडक्शन बेस होता है. ठीक है, किसी भी तरह का प्रोडक्शन जब आप करेंगे तो आपको इन या तो इन सारी चीज़ों की ज़रूरत होगी या इनमें से एटलीस्ट 2-3 फैक्टर्स तो आपको लगेंगे. नाउ वील कम ऑन लैंड, वील जंप ऑन लैंड. इट जनरल रिफर्स टू ऑल नेचुरल रिसोर्सेज विच आर फ्री गिफ्ट ऑफ नेचर, लाइक फॉरेस्ट, माउंटेन्स एंड सॉइल एक्सेट्रा. सो लैंड इज़ अ पीस जहाँ पर कि वॉट एवर यू आर स्टार्टिंग, नो मैटर इफ यू आर डूइंग एग्रीकल्चर एक्टिविटी, नो मैटर इफ यू आर नो गोइंग टू प्रोड्यूस सम सर्विसेज, लैंड इज़ दी बेसिक इम्यूनिटी विच इज़ रिक्वायर्ड एट एनी कॉस्ट. आपको पैर रखने के लिए ज़मीन की ज़रूरत होगी. तो लैंड एक सबसे फंडामेंटल यूनिट है जो आपके किसी भी काम के लिए इम्पॉर्टेंट है. ठीक है, लेकिन लैंड के अपने रिस्ट्रिक्शंस क्या हैं. नेक्स्ट पॉइंट जो है आपका, वॉट आर द पिक्यूलियरिटीज़ ऑफ लैंड. पिक्यूलियरिटीज़ का मतलब द स्पेसिफिकेशंस, विशिष्टताएँ क्या हैं, ये क्यों इतना यूनिक है. सो द फर्स्ट पॉइंट व्हाई लैंड इज़ यूनिक इज़ लैंड इज़ अ नेचर ऑफ गिफ्ट. दिस इज़ समथिंग विच मैन डिड नॉट मेक इट. दिस इज़ अ गिफ्ट ऑफ द गॉड विच एवरी वन हैज़ गॉट फॉर फ्री. बट नाउ द टर्म फ्री डज नॉट एग्जिस्ट, बिकॉज फॉर अ स्मॉल पीस ऑफ लैंड अ मैन नीड टू प्रोड्यूस अ हाई अमाउंट ऑफ मनी. सेकेंड, लैंड इज़ इन अ फिक्स्ड क्वान्टिटी. वेन यू टॉक अबाउट अ लैंड, इट इज़ नॉट एक्सपेंडेबल. यू डोंट कंसिडर दैट यू परचेज अ लैंड ऑफ 2 acres एंड आफ्टर 5 or 6 years दिस लैंड इज़ गोइंग टू एक्सपैंड अप टू 10 acres. दैट मीन्स फॉर द एक्सपेंशन यू नीड टू परचेज फर्दर लैंड्स, एंड दैट यू हैव टू एड अप इन
such a way so that the expansion is possible, but the natural expansion or natural increase in the land is not possible. So that is the consequences that land is fixed. Third is land is permanent. Once you have purchased a land, that's going to be there for eternity, no matter what, until a natural calamity comes and your land vanish. If there is nothing like that, in that case, the land is going to be permanent. Third is land lacks mobility. That means the land cannot move. If you have a piece of land in Kannauj or in your place, you cannot move it to other district or you cannot take it to other place. That is fixed. Coming to the very next point, that is labor. There is two term, labor and laborer. Labor is an activity which is involved, where any sort of activity which is made done for a sake of money will come under labor. The person who performed that activity will come as a laborer. ठीक है? So any work, कोई भी ऐसा कार्य जो कि किया जा रहा हो और उसके बदले में पैसे लिए जा रहे हो, चाहे वो सैलरी के फॉर्म में हो, चाहे वो वेजेस के फॉर्म में हो, चाहे वो गुड्स के फॉर्म में हो, वो सारा आपका आता है श्रम में. ठीक है? श्रम और श्रमिक दो शब्द हैं यहाँ पे. तो श्रम वो हुआ, वो एक्टिविटी जिसके थ्रू पैसे मिल रहे हैं, जिसके बदले में पैसे लिए जा रहे हैं. और श्रमिक कौन है? वो व्यक्ति जो उस कार्य को कर रहा है. ठीक है? तो अब इसमें क्या है, लेबर जो है ये, अब इसको जब हम पढ़ेंगे तो ये बेसिकली कुछ कैटेगरीज में है. लेबर आपका स्किल्ड लेबर भी हो सकता है, अनस्किल्ड लेबर भी हो सकता है. ठीक है? तो ये सारे लेबर के भी अपने रिस्ट्रिक्शंस हैं भाई. पहला तो लेबर जो है दैट इज़ पेरिशेबल, वो लास्ट नहीं करता. अगर आपने एक लेबर ले लिया है तो ऐसा नहीं है यू हायर्ड वन लेबर फॉर एवर. नहीं, आफ्टर अ वाइल द लेबर मे मूव्स टू सम अदर प्लेसेस. दूसरा, लेबर हैज़ अ वेरी वीक बार्गेनिंग पॉइंट. वाई? सो व्हेन यू सपोज यू हैव अ वर्क ऑफ कंस्ट्रक्शन और उसके लिए आपको लेबर की ज़रूरत है. अभी आपके पेरेंट ने नेगोशिएट करना शुरू किया, द लेबर हैज़ नॉट मच, यू नो व्हाट टू से, द स्फीयर टू एक्सपैंड हिज नेगोशिएशन. अगर उसने नेगोशिएट करके बोला दैट आई विल वर्क इन 300 रुपी, बट इफ ए फादर हैज सेड नो आई विल गिव यू 250 रुपी, तो कई बार होता है लेबर हैज़ अ वेरी लेस नेगोशिएशन पॉइंट. वो बहुत ज़्यादा नेगोशिएट नहीं कर सकते हैं. और इनका रैपिड एडजस्टमेंट भी है, क्योंकि एक लेबर जाता है तो दूसरा उसको उस कंडीशन में उस प्लेस को फिक्स कर सकता है. नाउ कमिंग टू व्हाट इज़ फिजिकल कैपिटल. फिजिकल कैपिटल रिफर्स टू द पार्ट ऑफ अ मैंस वेल्थ व्हिच इज़ यूज्ड इन प्रोड्यूसिंग फर्दर वेल्थ ऑफ व्हिच यील्ड इन इनकम. दैट मीन्स द कैपिटल व्हिच अ पर्सन हैज़, दैट फिजिकल कैपिटल वो तब कहलाएगी जब उससे आपका जो आउटकम है दैट इज़ इंक्रीजिंग इन योर वेल्थ. मतलब इफ़ यू हैव अ पीस ऑफ लैंड, द पीस ऑफ लैंड हैज़ नो वैल्यू एज इट सेल्फ. तब तक इसकी कोई वैल्यू नहीं है जब तक कि आप इसको सेल नहीं कर देते हैं, या फिर आप इसको आपने इस पर कंस्ट्रक्शन करके कोई बिजनेस स्टार्ट किया, या जब तक आप उस पर कुछ प्रोडक्टिव नहीं करेंगे तब तक जो आपका लैंड है वो इट जस्ट अ पीस ऑफ सॉइल जहाँ पे कि आपको कोई भी इनकम नहीं हो रही है. तो ये उस कंडीशन में फिजिकल कैपिटल नहीं बनता है. ठीक है? तो फिजिकल कैपिटल वो चीज़ें होती हैं जो कि आपके पास ऐसे संसाधन जिनका इस्तेमाल करके आने वाले समय में आप और ज़्यादा अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को इन्हांस करो, अपनी इकोनॉमी को, अपनी मॉनिटरी स्टेटस को और ज़्यादा इन्हांस करो. फिजिकल कैपिटल को हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, फिक्स्ड कैपिटल और आपका वर्किंग कैपिटल. फिक्स्ड कैपिटल क्या हुआ भाई? फिक्स्ड कैपिटल वो हुआ जिसमें आपने वन टाइम इन्वेस्टमेंट किया. ठीक है? और उसके बाद वो आपका बहुत सालों तक वो इन्वेस्टमेंट आपका वैसे ही रहता है. जैसे कि टूल्स हो गए, मशीन्स हो गई, बिल्डिंग हो गई, आपका ये जो चीज़ें हैं, अगर आपने एक बार बना लिया भाई, आपने बिल्डिंग एक बार बना ली, आपने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लिया, नाउ द इंफ्रास्ट्रक्चर इज़ गोइंग फॉर मेनी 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 ईयर्स. ठीक है? वैसे ही मशीनरी पे आपको एक बार इन्वेस्ट करना है, फिर वो मशीनरीज जो हैं वो चलती रहती हैं. ऑल्दो उसमें डिप्रिसिएशंस होते हैं बट स्टिल इट कम्स अंडर द यू नो फिक्स्ड कैपिटल. नाउ व्हाट इज़ वर्किंग कैपिटल?
कोई भी काम जब हम शुरू करते हैं तो उसको शुरू करने के लिए एक तो हुआ आपका संसाधन जो कि फिक्स्ड हो गया, मशीन चाहिए आपको, बिल्डिंग चाहिए आपको और ये चीज़ें चाहिए। अब अगर हमने कोई चीज़ का प्रोडक्शन करना है तो उसके लिए हमें रॉ मटेरियल चाहिए होता है, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन के लिए चीज़ें चाहिए होती हैं, जो डेली गाड़ियाँ आती जाती हैं आपके सामान को उठा रही हैं, दूसरी जगह पहुँचा रही हैं, इसके जो खर्चे होते हैं प्लस उसके साथ साथ जो आप डेली वेजेस दे रहे होते हैं, आप जो अपने कर्मचारियों को जो आप डेली वेजेस लेबरर्स जो होते हैं उनको जो दिया जाता है वो जब आप दे रहे होते हैं तो ये आपका आता है वर्किंग कैपिटल, मीन्स डे टू डे में जो आपके एक्सपेंसेस होते हैं उस पे लगने वाला जो आपका खर्च है दैट कम्स अंडर दी वर्किंग कैपिटल, ठीक है। आगे हम आते हैं एंटरप्रेन्योर, इसको कुछ लोग एंटरप्रेन्योर प्रोनाउंस करते हैं, दैट इज़ दी रॉन्ग प्रोनाउंसिएशन, प्लीज़ प्रोनाउंस इट एज एंटरप्रेन्योर, ठीक है। Who is entrepreneur? A person who undertakes risk and bear uncertainty to produce a commodity. वो व्यक्ति जो किसी तरह के रिस्क को लेकर के, फाइनेंशियल रिस्क को लेकर के एक सेटअप तैयार करता है और उसके बाद उससे पैसे अर्न करता है, मतलब एक तरह का बिजनेसमैन, एक तरह का इनोवेटर जो होता है ना, जो नई नई आइडियाज़ लेके आता है कि जी अच्छा मेरे पास ये सामान है तो मैं इसे ये बना लूँगा, तो इस तरीके की जो एक सोच वाले लोग होते हैं वो होते हैं एंटरप्रेन्योर्स, जो कि रिस्क लेते हैं लाइफ में, उनको पता होता है कि अगर कुछ अचीव करना है तो वी हैव टू टेक अ रिस्क, यू नो, सो दैट इज़ हाउ दिस हैपेंड। नाउ विलेज पालमपुर, फार्मिंग एज मेन एक्टिविटी, ठीक है, ये है आपका पेज नंबर 317, यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट है लैंड इज़ फिक्स्ड, यू नो, यहाँ पे क्या है, फार्मिंग इज़ द मेन एक्टिविटी ऑफ द पीपल एंड दे आर अर्निंग देयर लाइवलीहुड बाई डूइंग दिस फार्म एक्टिविटीज़, ठीक है। सो मोर देन 75% आर डिपेंडेंट ऑन द एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ एंड द वेलफेयर ऑफ द पीपल ऑफ द विलेज डिपेंड्स अपॉन हाउ मच दे प्रोड्यूस फ्रॉम द फील्ड, ठीक है, बट देयर इज़ अ लिमिट टू रेजिंग ऑफ प्रोडक्शन फ्रॉम द फील्ड बिकॉज लैंड इज़ अ फिक्स्ड क्वान्टिटी। कैसे है भाई, land is a fixed quantity as I told you, if I have a 2 acres of land I have a restriction to produce my crop within that area, no, within that land, aise nahi hai ki main 5 acre mein jo hai wo production kar sakti hu, nahi kar sakti hu, to 2 acre mein hone wala jo production hai that production is very certain and not everyone has can grow more than the land, so that means the land is a fixed quantity, ye first restriction hai. After that the population of the Palampur, earlier it was pretty, you know, pretty in control, but after that there was explosion of the population and they have grown drastically. So now what happened, the demand for food was same, you know, if there is a huge population definitely everybody will look for the food, this is the subsistence demand, no, kapda makan aur khana jo hai ye subsistence demand hai jo ki basic demand jisko kehte hain. अब क्या हुआ कि भाई जो कल्टिवेबल लैंड है वो सेम है, उसको तो हम नहीं बढ़ा सकते हैं, अब क्या करना है, यू नो, जबकि इन लोगों ने पालमपुर में जो फार्मर्स थे, जो और लोग थे, उन्होंने एक चीज़ और करी कि जो भी आपका वेस्ट लैंड था, ठीक है, वेस्ट लैंड को भी इन लोगों ने कल्टिवेबल लैंड में कन्वर्ट कर दिया. उसके बाद देयर इज़ नो स्कोप ऑफ एनी एक्सपेंशन ऑफ लैंड अंडर कल्टिवेशन, ठीक है. नाउ व्हाट दे हैव स्टार्टेड डूइंग, they were growing agricultural crop, food crop and non-food crop also, ठीक है, जिसमें cash crop भी था, sugar cane, mustard, soybean, इसके साथ साथ वो लोग fruits भी grow कर रहे थे, vegetables भी grow कर रहे थे, so they have tried to cover almost all aspect of agriculture, जहाँ पे main crop भी था और उसके साथ साथ cash crops भी थी, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें वो लोग कर रहे थे. Now the village of Palampur have cultivated all the lands available to them and nothing has been left idle. They grow cereals like wheat, rice, barley, bajra, maize, mustard, everything they were growing. ठीक है, ये सारी चीज़ें वो कर रहे थे. क्यों कर रहे थे कि अगर resources हमारे, जैसे मैं यहाँ पर हमने land की बात की, तो एक होता है fertile land,
एक होता है नॉन फर्टाइल लैंड. व्हाट इज़ फर्टाइल लैंड? जो कि बहुत ज़्यादा फर्टाइल है, जिस पे आप जो भी क्रॉप डेवलप करना चाहते हैं, ग्रो करना चाहते हैं, वो बहुत इजीली ग्रो हो जाती है. सॉइल जो है वो फेवरेबल होती है, सूटेबल होती है क्रॉप्स के लिए. एक होता है नॉन फर्टाइल लैंड. ठीक है, नॉन फर्टाइल लैंड क्या होता है? नॉन फर्टाइल लैंड इज़ अ सॉर्ट ऑफ लैंड विच हैज़ अ वेरी लेस फर्टिलिटी. ठीक है, जिसपे कि कोई किसी प्रकार की फसल नहीं उगाई जा सकती. तो अब हमें क्या करना है? कोई जगह जहाँ पे कि फर्टाइल लैंड सपोज 60% है, 40% लैंड जो है वो नॉन फर्टाइल लैंड है. तो क्या हम वो 40% जो लैंड है उसको छोड़ देना चाहिए? नहीं, छोड़ना नहीं चाहिए. उस पर हमें कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा अपना डेवलप करना चाहिए कि वहाँ क्या हो सकता है. वहाँ पे एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ नहीं हो सकती हैं, लेकिन नॉन एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ तो हो सकती हैं. वहाँ पे क्या कर सकते हैं आप? वहाँ पे आप छोटे स्टोर्स ओपन कर सकते हैं, वहाँ पे आप दूसरी तरह की चीज़ें स्टार्ट कर सकते हैं, कोई किसी तरह का ट्रेनिंग सेंटर स्टार्ट कर सकते हैं. आपने एक बिल्डिंग बनाई, वो बिल्डिंग आपने रेंट पे दे दी, तो वहाँ से आपको पैसा आना शुरू हो जाएगा. सो बाय डूइंग दिस, दैट 40% लैंड कुड बी यू नो प्रॉफिटेबल. ठीक है, तो इस तरीके से ये सारा दे वर डूइंग इन सच अ गुड वे. ओके जी, so now there is a way modern method of cultivation. By doing this, by opting this method, yes, we can increase the production. So the farmers used high yielding variety of seeds, chemical fertilizers, manures, pesticides, weedicides, and ensured irrigation at the right time. So they also adopted multiple cropping pattern of cultivation. Ab kya hai, when the land is restricted, what is the point left? कि अब land restricted है but पूरे जो आपकी population है उसे feed कराना compulsory है. So what is the way left? The way which is left is to opt the modern method of cultivation. अब इसमें क्या कर सकते हैं? In this method, the seed which comes, they come in HYV seeds, high yielding variety seeds. ये क्या होते हैं? कम टाइम में ज़्यादा प्रोडक्शन करने वाले सीड्स होते हैं. केमिकल फर्टिलाइजर्स क्या है? केमिकल फर्टिलाइजर्स आपकी प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करते हैं. अच्छी खाद, अच्छी कीटनाशक दवाइयाँ, सिंचाई की अच्छी व्यवस्था, जब ये सारी चीज़ें होती हैं तो डेफिनेटली जो आपका प्रोडक्शन है वो बढ़ जाता है. ठीक है, सेम लैंड पे होने वाला प्रोडक्शन पहले जब ट्रेडिशनल वे से हम करते थे तो वो डिफरेंट था, लेकिन जब हमने उसमें मॉडर्न मेथड ऑफ कल्टीवेशन को मिक्स किया, को हमने अडॉप्ट किया, तो अब क्या हुआ? इसमें जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया. दूसरी चीज़ हुई मल्टीपल क्रॉपिंग. मल्टीपल क्रॉपिंग एक ऐसा मेथड होता है जिसमें कि एक ही खेत में एक से ज़्यादा फसलें उगाई जाती हैं. जैसे कि हम ये देख लेते हैं कि गेहूं के साथ अगर हम चना उगा देते हैं तो उसका कोई ड्रॉबैक नहीं है, वो इजीली ये चीज़ें हो जाती हैं. ठीक है, सो बाय डूइंग दैट मल्टीपल क्रॉपिंग हो गया, मॉडर्न मेथड ऑफ यील्डिंग हो गया, कल्टीवेशन का मेथड हो गया, ये सब चीज़ें जब हम यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली इससे क्या हो जाएगा? प्रोडक्शन बढ़ जाएगा. इसी के साथ साथ पालमपुर ने कुछ और चीज़ों को इंट्रोड्यूस किया. उन्होंने मिक्स्ड फार्मिंग की, उन्होंने मल्टीपल क्रॉपिंग किया, रोटेशन ऑफ क्रॉप्स किया, इंटर रिले क्रॉपिंग किया, स्ट्रिप क्रॉपिंग किया, टेक्नोलॉजी रिफॉर्म की. ये सारी चीज़ें करने के साथ साथ उनका क्या हुआ? जो प्रोडक्शन था वो इंक्रीज़ हो गया. ठीक है, नाउ कमिंग टू द मॉडर्न टेक्नोलॉजी, व्हाट आर द हाइलाइट्स ऑफ द मॉडर्न टेक्नोलॉजी? फर्स्ट, द अडैप्ट टेशन और सॉरी द अडॉप्टिंग हाई यील्ड वराइटीज़ ऑफ सीड. ये वो सीड्स होती हैं जैसा मैंने पहले भी बताया कि ये सीड थोड़े कम टाइम में ही बहुत ज़्यादा फसल, बहुत ज़्यादा पैदावार कर देती हैं. केमिकल फर्टिलाइज़र्स जो हैं इनका इस्तेमाल करके जो हम प्रोडक्शन है, जो हम सॉइल की फर्टिलिटी है उसको हम बढ़ा सकते हैं. उसके साथ साथ assured and controlled irrigation supply. That means कि वो जगह जहाँ पे कि irrigation proper है, जहाँ पे कोई भी फसल जिसको अच्छी सिंचाई मिल रही है, अच्छा पानी मिल रहा है, तो वो फसल अच्छी पैदावार देगी. ठीक है, protecting the plants against pest and disease by using pesticides and insecticides. भारत में एक बहुत बड़ी कमी हमारे साथ है कि हमारे जो किसान हैं वो पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स के बारे में बहुत ज़्यादा अवेयर नहीं है, बहुत ज़्यादा जागरूक नहीं है, जिसकी वजह से क्या होता है, उनके द्वारा जो फसल पैदा की जाती है उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा किसी न किसी कारण से, किसी न किसी प्रकार के कीट से या कीड़े उसको खा लेते हैं, या फसल खुद ही ख़राब होना शुरू हो जाती है. तो इससे क्या होता है, जो प्रोडक्शन है वो डिस्टर्ब होना शुरू हो जाता है. ठीक है,
लेकिन इन लोगों ने क्या किया भाई, इन लोगों ने उस चीज़ को कंट्रोल किया और उसके साथ साथ मॉडर्न वे ऑफ टेक्नोलॉजी को यूज़ किया और मल्टीपल क्रॉपिंग को यूज़ किया, जिससे कि इनका जो लैंड है वो ज़्यादा फर्टाइल हुआ, वो ज़्यादा प्रोडक्शन उसने देना शुरू किया। ठीक है, अच्छा उसके बाद एक पॉइंट है आपका, विल द लैंड सस्टेन द मॉडर्न मेथड ऑफ फार्मिंग। सी, लैंड कैन नॉट सस्टेन द मॉडर्न मेथड ऑफ फार्मिंग। वाई सो? इन मॉडर्न मेथड ऑफ फार्मिंग, अभी तक मैंने आपको बताया, इट इंक्लूड्स लॉट ऑफ यूज़ ऑफ केमिकल, यू नो, फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स, वीडिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, बहुत सारा केमिकल्स इनमें इन्वॉल्व होता है। तो शुरू में क्या होता है, इन द इनिशियल स्टेज द लैंड डेफिनेटली वर्क्स, इट परफॉर्म्स गुड, इट गिव्स अ गुड रिजल्ट, बट स्लोली एंड ग्रेजुअली इससे जो लैंड की अपनी जो का जो नेचुरल केमिकल फॉर्मूला है या फॉर्मुलेशन है वो डिस्टर्ब हो जाता है। ठीक है, अब क्या है, लैंड को एक्सेस अमाउंट में केमिकल मिलना शुरू हो जाता है, जिससे क्या होता है, फसल थोड़े टाइम के बाद ख़राब होने लगती है, क्योंकि सॉयल जो है वो पोल्यूटेड हो गया। इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा केमिकल इस्तेमाल करने की वजह से जब सिंचाई की जाती है तो वो जो वाटर है, जब वो अंडर वाटर ग्राउंड में कन्वर्ट होता है, जब वो अंडर वाटर ग्राउंड में जाता है तो वो कैसे हो जाता है, वो पोल्यूटेड हो जाता है, जिसको कि सही करना शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो इस वजह से जो लैंड है वो मॉडर्न फार्मिंग को बहुत ज़्यादा सस्टेन नहीं कर सकता है इन अ लॉन्ग रन। नाउ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंड अमंग द फार्मर्स ऑफ पालमपुर। ठीक है, अब इसमें क्या है, मैंने आपको इनिशियल में बताया था, दिस प्लेस पालमपुर हैज़ सोशल डिस्ट्रीब्यूशन वेयर 1/3 ऑफ द पॉपुलेशन फॉल्स अंडर प्रिविलेज सेक्शन, वेयर 80 फैमिलीज कम्स अंडर द प्रिविलेज सेक्शन। तो अब ये जो 80 फैमिलीज़ हैं ये क्या हैं, ये टोटल पॉपुलेशन का, ये जो का एटलीस्ट 51, ये पूरे पॉपुलेशन का एक बहुत बड़ा अमाउंट लैंड में अपने पास स्टोर रखते हैं। दैट मीन्स ये बड़े ज़मींदार हैं, तो इनके पास बहुत ज़्यादा लैंड होता है। इनका जो एक फार्मर के पास जो है जितना लैंड है, उतना उस गांव के 54 फार्मर्स के पास है। ठीक है, और 100 फार्मर्स के पास है। तो इससे हम ये समझ सकते हैं कि जो बड़े फार्मर्स हैं, दे आर वेरी रिच, दे हैव अ लॉट ऑफ रिसोर्सेज, दे हैव अ लॉट ऑफ पॉजिटिव एस्पेक्ट्स टू ग्रो देयर क्रॉप, वेयर द स्मॉल फार्मर्स, द लैंडलेस फार्मर्स, दे आर नॉट इन द पोजिशन टू, यू नो, सस्टेन देयर सेल्फ। इसमें क्या है, यहाँ पे आपको कुछ एग्जाम्पल्स भी दिए हुए हैं कि महेश हैं, जो कि जिनके पास 1.5 हेक्टेयर का लैंड है, एंड ही हैड 3 सन, दे वर्क वेरी हार्ड टू मीट द, यू नो, द डिमांड ऑफ द फैमिली। तो उसमें क्या है, ऐसे ही बहुत सारे किसान इस गांव में ऐसे भी हैं जिनके पास बहुत छोटा लैंड है। ठीक है, बहुत छोटे लैंड की अपनी रिस्ट्रिक्शंस हैं। उसमें क्या है कि अगर आपके पास बहुत छोटा पीस ऑफ लैंड है तो उसमें आप कोई भी क्रॉप इतने अमाउंट में नहीं उसकी पैदावार कर सकते हैं कि वो आपको प्रॉफिट दे, कि वो किसी भी तरह से आपके लिए प्रॉफिटेबल हो। उसमें होने वाली फसल ज़्यादा से ज़्यादा आप सेल्फ़ कंज्यूम कर सकते हैं, लेकिन एट अ टाइम आप एक ही फसल उगाएंगे ना, तो उसकी वजह से भी वो फैमिली को भी फीड नहीं कर पाता। दैट मीन्स कि इस गांव का जो एक बड़ा रिस्ट्रिक्शन है वो क्या है, कि जो लैंड डिस्ट्रीब्यूशन है वो अनइवन है। गरीब लोगों के पास बहुत कम एरिया है, जबकि अमीरों के पास बहुत बड़ा एरिया है। 20% मीडियम और लार्ज फार्मर्स हैं और 80% स्मॉल फार्मर्स हैं, लेकिन ये जो स्मॉल फार्मर्स हैं इनका लैंड कंस्ट्रक्शन ऐसा है कि ये उस पर कुछ भी फ्रूटफुल ग्रो नहीं कर पाते हैं। ठीक है, ये तो हमने समझा कि लैंड डिस्ट्रीब्यूशन क्या है। नाउ कमिंग टू हु विल प्रोवाइड द लेबर। अब लेबर कौन है यहाँ पे, ठीक है, अब लेबर कौन है, कहाँ से मिलेगा लेबर काम करने के लिए, जो बिग फार्मर्स हैं। ठीक है, एंड इट्स वेरी एसेंशियल फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, लेबर इज़ दी मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, क्योंकि फसल उगाने के लिए जो ज़मींदार हैं वो तो खेत में नहीं जाते, दे नीड पीपल टू हेल्प देम आउट, यू नो। सो द मार्जिनल फार्मर्स एंड द स्मॉल फार्मर्स कल्टिवेट देयर ओन फील्ड विद द हेल्प ऑफ अदर फैमिली मेम्बर्स, सो दे डो नॉट नीड आउटसाइड लेबर। अब क्या है, जो बड़े ज़मींदार हैं दे हैव अ चॉइस, आई मीन दे हैव अ मनी टू स्पेंड ऑन, दे हैव अ रिसोर्सेज, दे हैव अ पीपल टू वर्क फॉर देम।
इनके साथ कैसे हैं कि इन्हें लेबर चाहिए होता है, तो गांव का वो तबका या वो वर्ग जिसके पास ज़मीन नहीं है या फिर जो मजदूर हैं, ये बड़े लेबर, बड़े जो आपके लैंडलॉर्ड्स हैं, ये उनका इस्तेमाल करते हैं, उनको डेली वेजेस पे रखते हैं अपने काम करवाने के लिए खेतों में। लेकिन जो छोटे फार्मर्स और जो मार्जिनल फार्मर्स हैं, ये क्या करते हैं, ये अपने खेतों में खुद ही काम करते हैं। जो छोटे किसान हैं वो अब दूसरे किसानों को अपने यहाँ पर काम पर नहीं लगाते, क्योंकि उनके पास इतने संसाधन नहीं होते हैं कि वो उनको पैसे दे सकें डेली वेजेस पे या अनाज दे सकें। तो इस वजह से ये जो छोटे फार्मर्स होते हैं, इनका जनरली जो इनकी फैमिली होती है वो इस पे काम करती है, ठीक है, वो खुद ही इस पे काम करते हैं। अब कौन लोग लेबर मिलते हैं, देखिए गांव में एक स्ट्रक्चर होता है जहाँ पे कि ब्याज पे पैसे लिए जाते हैं, ठीक है। अब वो सिस्टम समझिए, जो बड़े फार्मर्स होते हैं वो क्या करते हैं, बड़े फार्मर्स जो हैं, दे यूज़ टू एम्प्लॉय लेबरर्स, हैव परचेज्ड मॉडर्न फार्म मशीनरीज लाइक ट्रैक्टर्स फॉर प्लॉइंग, हार्वेस्टर्स, थ्रेशर, स्प्रेइंग मशीन एक्सेट्रा। नाउ द डिमांड ऑफ द लेबरर इन द विलेज हैज़ कम डाउन एंड दे आर फेसिंग एन अक्यूट सिचुएशन विच इज़ कंपेलिंग फ्रॉम देम फॉर माइग्रेशन। इसको समझिए कि जो बड़े किसान हैं, जो बड़े फार्मर्स हैं, वो उन्हीं वही जो है छोटे किसानों को रोज़गार देते हैं, ठीक है, उन्हीं के खेतों में काम करके ये जो आपके छोटे किसान होते हैं इनका घर चलता है। लेकिन अब क्या हुआ, जब मॉडर्न सिचुएशन आई, जब मॉडर्न एरा ऑफ एग्रीकल्चर स्टार्ट हुआ, तो इसमें जो बड़े फार्मर्स हैं, दे हैव परचेज देयर ओन इक्विपमेंट्स, ठीक है, वो सारी मशीनरीज आज हमारे कंट्री में अवेलेबल हैं जो कि खरीदी जा सकती हैं। प्लॉइंग मशीन हो गया, हार्वेस्टर्स हो गए, थ्रेशर्स हो गए, स्प्रेइंग मशीन हो गई, ये सारी मशीनरीज जो हैं ये बड़े किसानों ने खरीद लिया, ठीक है। एक मशीन का काम जो है 15 किसान कर रहे थे, दैट मीन्स अगर एक हार्वेस्टर का हम एग्जाम्पल लेते हैं, तो हार्वेस्टर क्या करता है, हार्वेस्टर जो हार्वेस्ट कर रहा होता है, वो एक मशीन जो है वो 15 आदमियों का काम करती है। मतलब कि अगर बड़े फार्मर ने ये हार्वेस्टर नहीं ख़रीदा होता तो 15 किसान उसके यहाँ काम कर रहे होते, ठीक है, 15 मजदूर, 15 लोगों को भोजन मिलता वहाँ से, नौकरी मिलती। लेकिन अब क्या हुआ, ये जो बड़े किसान हैं इन्होंने ये सारी इक्विपमेंट्स खरीद ली, जिसकी वजह से एक अक्यूट सिचुएशन क्रिएट हुई, किसकी, माइग्रेशन की। माइग्रेशन क्या होता है, भोजन की तलाश में, नौकरी की तलाश में अपनी जगह को छोड़कर कहीं और जाकर के बस जाना, कहीं और जाकर के काम करना, ठीक है। जैसे कि आज हम पढ़ते हैं ना, वो माइग्रेट होकर के आ गए, वो दूसरे कंट्री से थे, हमारी कंट्री में आ गए काम की तलाश में। तो अब ये जो माइग्रेटर्स हैं, ये एक बहुत बड़ी समस्या हो गई कि गाँव में काम ना होने की वजह से लोग शहरों की तरफ भागने लगे, ठीक है। और क्यों भागने लगे ये भी मैंने आपको बताया, बड़े किसानों के पास सारी भाई उनके पास पैसे हैं, गांव में लाइट आती ही है, पानी है ही वहाँ पे, तो अब उनको जो है इन किसानों की ज़रूरत नहीं है। इसी में इन्होंने कुछ एक एग्जांपल्स भी दिए हैं, जहाँ पे कुंदन हैं और एक कोई लेडी हैं जिनका एग्जांपल दिया हुआ है, कल्पना, ठीक है। अब ये लोग क्या हैं, कुंदन एक लैंडलेस लेबर हैं जो कि पालमपुर में डेली वेजेस पे काम करते हैं, ठीक है। डेली वेजेस पे काम करना मतलब रोज़ पर हर दिन इनको जो है इनका जो पैसा है ये मिलता है, ठीक। तो सरकार ने जो ये पैसा तय किया है, ये 60 रुपीज़ तय किया हुआ है। हर एक जो गवर्नमेंट होती है, जो स्टेट गवर्नमेंट होती है, वो अपने यहाँ पे जो डेली वेजेस होते हैं उसको फ़िक्स करती है। ये किस बेसिस पे फ़िक्स किया जाता है, ये इस बेसिस पे फ़िक्स किया जाता है कि वो स्टेट कितना रिच या पुअर है, तो उसी के हिसाब से स्टेट प्रॉस्पेरिटी के बेसिस पे ये डिसाइड किया जाता है कि वेजेस कितने होने चाहिए। तो पालमपुर जो है वहाँ पे वेजेस 60 रुपीज़ होना चाहिए, लेकिन ये तो गवर्नमेंट सेइंग है। ऑन ग्राउंड जब आप जाते हैं, जो मजदूर है उसको केवल 40 रुपये मिलते हैं। क्यों मिलते हैं, क्योंकि ये जो बड़े फार्मर्स होते हैं, जो लैंडलॉर्ड्स होते हैं, ये क्या करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं उनको। एक्सप्लॉइट कैसे कर पाते हैं, ऐसे कर पाते हैं कि ये जो छोटे फार्मर्स हैं इनको अपने राइट्स नहीं पता हैं। दूसरा चीज़, इनके पास दूसरा कोई सोर्स ऑफ अर्निंग नहीं होने की वजह से दे आर नॉट दैट मच, यू नो, दे डोंट वॉन्ट टू पुट देयर एफर्ट टू गो टू द कोर्ट एंड टू आस्क द गवर्नमेंट कि हमें क्यों, हमें डेली वेजेस से कम मिल रहा है। तो ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से इन लोगों को एक्सप्लॉइट किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे इसी में आपको दो पॉइंट हैं, वाई इज़ माइग्रेशन कॉमन इन मोस्ट विलेजेस एंड वाई आर फार्म लेबर्स लाइक कुंदन एंड कल्पना पुअर।
कुंदन एंड कल्पना पुअर इसलिए हैं क्योंकि इनके पास कोई लैंड नहीं है, दूसरी चीज़ इनके पास कोई और रिसोर्स नहीं है, ये स्किल्ड नहीं है, ये एजुकेटेड नहीं है कि दूसरे कोई काम कर सकें, और उसके साथ साथ जो ये लोग जमींदारों से पैसे लेते हैं ब्याज पर, जो पैसे उठाते हैं उसको समय पर नहीं पे कर पाते। जैसे कि एग्जाम्पल जब कल्पना का आप पढ़ेंगे तो आप उसमें पढ़ेंगे कि उसने जो अमाउंट उठाया उस पर उसको 24% का इंटरेस्ट रेट लगा, विच इज़ वेरी हाई। तो अब क्या करना है, उसके पास दूसरा कोई सोर्स नहीं है तो उसको वो इंटरेस्ट तो पे करना ही है, उधार तो उसको लेना ही है क्योंकि उसको अपने बच्चों को फीड करना है। तो इसी तरीके से इन सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। अच्छा, दूसरा आता है द कैपिटल नीडेड इन फार्मिंग। अब आप ये सोच सकते हैं किसान है, उसके पास खेत है, अब क्या ज़रूरत है उसको, ठीक है। तो भाई जो किसान है और जो खेत है, किसी भी फसल को उगाने के लिए 2-3 मंथ्स का टाइम जाता है, उससे ज़्यादा उसमें बहुत सारा एफर्ट जाता है। आपको सीड्स परचेज़ करनी है, आपको केमिकल्स परचेज़ करने हैं, आपको अगर आपके खेतों तक पानी नहीं पहुंचता है तो आपको जो है वो पानी बोरो करना पड़ेगा, जिसका आपको रेंट देना पड़ सकता है। इसके साथ साथ आप में लगने वाला लेबर एक कॉस्ट क्रिएट करता है, फर्टिलाइज़र्स क्रिएट करते हैं। उसके बाद आपको ये भी देखना है कि आपका जो वेदर है वो आपके फेवर में हुआ, सो वेल एंड गुड, लेकिन अगर किसी वजह से वेदर फेवर में नहीं हुआ तो वो आपका पूरा क्रॉप फेल हो जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हुई तो इसको स्टार्ट करने के लिए कैपिटल की ज़रूरत बहुत ज़्यादा होती है। हमें लैंड चाहिए होता है, हमें लेबर चाहिए होता है, हमें फिक्स्ड कैपिटल चाहिए होती हैं, मशीनरीज चाहिए होती हैं, रॉ मटेरियल्स चाहिए होते हैं। तो इतनी चीज़ें जो हैं वो हमारे पास होनी चाहिए, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आता है सेल ऑफ सरप्लस फार्म प्रोडक्ट। इनिशियल मैंने आपको बताया था कि ये जो गांव है ये वेल कनेक्टेड है कुछ बड़ी मंडीज़ के साथ, हल्द्वानी मंडी यहाँ पे मेंशन है। अब क्या है, जो बड़े किसान हैं उन्होंने क्या किया है, उन्होंने बहुत ज़्यादा अनाज उगाया और उस जो सरप्लस है, सरप्लस मतलब खुद के रखने के बाद पालमपुर में पूरा सर्कुलेट या पूरा सेटिस्फाई करने के बाद पालमपुर की डिमांड को जो बचा उसको वो क्या करते हैं, उसको वो बड़ी मंडीज़ में ले जाते हैं। बड़ी मंडी में क्यों ले जाते हैं, ताकि वहाँ पे शहरों में ले जाते हैं ताकि वहाँ उनको अच्छा रेट मिले, ठीक है। सो इस तरीके से जो भी सरप्लस अमाउंट है उसको वो ले जाते हैं। ले जाने के लिए किसकी ज़रूरत पड़े, ट्रांसपोर्टेशन की। अब आपको समझ में आया कि ट्रांसपोर्टेशन पे इतना एम्फसाइज क्यों दिया था, इसलिए दिया था कि ये जो गांव है यहाँ पे सरप्लस प्रोडक्शन भी होता है, उस सरप्लस प्रोडक्शन को शहरों तक पहुँचाने के लिए जिस मीडियम की ज़रूरत है वो है ट्रांसपोर्टेशन। एंड बाई डूइंग दैट, इस तरीके से उनका जो ट्रांसपोर्टेशन पार्ट है वो स्ट्रांग होने की वजह से वो ईज़िली उसको दे पाते हैं। अच्छा, स्टार्टिंग में ही मैंने आपको बताया था कि पालमपुर में फार्मिंग के साथ साथ नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ भी होती हैं। नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ में जैसे मैंने बताया था डेयरी है, पोल्ट्री है, पिग फार्मिंग है, ऐसे ही बहुत सारे ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जो कि वहाँ पे होता है। इसमें पहले हम आते हैं डेयरी पे। सो इट्स अ वेरी कॉमन एक्टिविटी ऑफ पालमपुर एंड पीपल कीप बफेलोज एंड काउस एंड दे यूज़ टू सेल द मिल्क इन द नियर बाय विलेजेस और इन हल्द्वानी मार्केट, ठीक है। दे यूज़ टू सेल देयर पिग्स एंड चिकन एंड गोट फॉर मीट ऑल्सो विच इज़ सोल्ड इन द मार्केट। दैट मीन्स कि लोग, यू अंडरस्टूड ना, दैट दे हैव कैटल्स एंड दे यूज़ टू टेक आउट द मिल्क एंड सेंड इट टू द नियर बाय मार्केट जहाँ से उनको पैसे मिलते हैं। स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग, अगरबत्ती बना लेना, दरी बनाना, बेडशीट्स बनाना, जैगरी बनाना, शू मेकिंग, ये वो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ हैं, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं जो कि पालमपुर में लोग बनाते हैं। सो बाई डूइंग दिस द पीपल आर अर्निंग अ गुड अमाउंट ऑफ मनी, और इफ़ नॉट गुड अमाउंट ऑफ मनी बट येस दे आर गेनिंग समथिंग टू सर्वाइव, ठीक है। दैट मीन्स कि दोज हु आर नॉट इन्वॉल्व इन फार्मिंग एक्टिविटीज़ दे आर एक्टिवली इन्वॉल्व इन नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़, ठीक है। नाउ कमिंग टू द शॉपकीपर्स ऑफ द पालमपुर। शॉपकीपर्स क्या हैं, जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पर शॉपकीपर्स जो हैं वो जो डेली के सामान हैं लाइक शुगर, टी, ऑयल, स्पाइसेस, बिस्किट, सोप, दीज थिंग्स दे यूज टू सेल एट देयर प्लेस। अलॉन्ग विद दैट दे हैव अ स्टेशनरी ऑल्सो। वेन यू विल रीड दिस पैराग्राफ यू विल गेट टू नो देर इज़ अ पर्सन हु हैज़ अ प्लॉट इन द विलेज। तो उनका जो प्लॉट है, द पर्सन्स नेम इज़ त्रिलोक। त्रिलोक हैज़ अ बिग प्लॉट इन द विलेज। वॉट ही डिसाइडेड, उन्होंने सोचा कि ये जो है, ये जो मेरा लैंड पड़ा हुआ है उस पर उन्होंने एक ऐसी छोटी सी बिल्डिंग रूम्स बना के उन्होंने छोड़ दिया, और ही थॉट टू गिव इट ऑन द रेंट। अ पर्सन हु रिटर्न फ्रॉम द डेली हैज़ अक्वायर्ड दैट लैंड।
सॉरी दैट रूम. अब एक पर्सन जो कि दिल्ली से लौट के आए थे, जिन्होंने दिल्ली में 10 ईयर्स तक काम किया था, जब वो आए तो उन्होंने ये रियलाइज़ किया कि इस गाँव में सब कुछ है, लेकिन जो टेक्निकल एजुकेशन है नो, जैसा आपका कंप्यूटर का नॉलेज हो गया या और छोटी छोटी टेक्निकल चीज़ों के लिए लोग शहर जाते हैं. तो अब इन्होंने क्या किया, अब इन्होंने यहाँ पे जो पर्सन थे उन्होंने एक यहाँ पे ट्रेनिंग सेंटर डाला, एक कंप्यूटर सेंटर डाला, जिससे कि एक कोचिंग सेंटर डाला, जिससे कि लोग क्या करें, अब यहीं पे आकर के अपनी छोटी छोटी चीज़ें जो टेक्निकल एस्पेक्ट है उसको शार्पन अप करें, और इसके लिए उन्हें कंप्यूटर सीखने के लिए या बाकी चीज़ों को सीखने के लिए शहर में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी. तो ये जो पर्सन है इसको आप रिलेट करेंगे एंटरप्रेन्योर से, ठीक है, जो मैंने बताया था, अ पर्सन हु टेक्स अ रिस्क टू रिस्क एंड अनसर्टेनिटी टू यू नो अचीव अ डिज़ायर्ड गोल, जिसमें कि एक व्यक्ति किसी तरह के रिस्क को लेता है ताकि इन फ्यूचर उसको प्रॉफिट हो, ठीक है. तो ये हुआ एंटरप्रेन्योर. इतना सारा पॉइंट मैंने आपको अभी बता दिया. इसके साथ साथ जब आप ये चैप्टर पढ़ेंगे तो आई होप आपके जो भी डाउट्स एंड क्वेरीज हैं यू विल राइट डाउन इन योर व्हाट्सएप ग्रुप. आई ट्राई टू सॉर्ट इट आउट एज सून एज पॉसिबल. इन अ ग्लांस आई एम गोइंग टू रिवाइज यू द होल चैप्टर इन 2-3 मिनट्स. हियर वी हैव स्टडीड अ स्टोरी ऑफ अ पालमपुर. दैट प्लेस इज़ वेल कनेक्टेड. द ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग. इट इज़ कनेक्टेड विद अ बिग टाउन्स एंड बिग मंडीज लाइक हल्द्वानी, रायगंज, शाहपुर एक्सेट्रा. This place has a good education system also. It has a primary school, secondary school, senior secondary, and these education system is also strong along with the hospitals. Now the people of the place are totally dependent on the farming or agriculture. So the construction of the village in summer way where one third of the population falls under the scheduled caste or the underprivileged section, while 80 families falls under the privileged sections or the big landlords. ओके, सो द फार्मिंग एक्टिविटी जो इनकी मेजर है, दे यूज़ टू प्रोड्यूस द मेन क्रॉप्स एंड कैश क्रॉप्स ऑल्सो. दे यूज़ टू क्रॉप ऑलमोस्ट एवरी थिंग, शुगर केन, वीट, राइस, बार्ले, मेज, मस्टर्ड सीड. दे यूज़ टू प्रोड्यूस एवरी थिंग. नाउ द पॉइंट इज द पॉपुलेशन हैज़ इंक्रीज्ड अप टू अ लेवल, बट द लैंड इज़ अ फिक्स्ड असेट. अब क्या था, लैंड इज़ अ फिक्स्ड असेट एंड दे कैन नॉट एक्सपेंड द लैंड. सो फॉर वॉट दे हैव डन, दे हैव मेड द टर्न ऑफ अनफर्टाइल लैंड कल्टिवेबल. उसको उन्होंने कन्वर्ट किया, उस पर दूसरी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते करते जो इनकी बंजर ज़मीन थी उसको भी इन्होंने प्रोडक्टिव बनाया. अब यहाँ पे हमने पढ़ा कि जो लैंड है वो अनसर्टेन है, उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो अनइवन है. डिस्ट्रीब्यूशन अनइवन होने की वजह से जो छोटे किसान हैं वो बहुत छोटे छोटे उनके पास ज़मीन के टुकड़े हैं, जिस पर कि किसी भी प्रकार का जो मेजर एग्रीकल्चर प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं, जबकि जो बड़े फार्मर्स हैं वो मेजर एग्रीकल्चर को प्रोड्यूस करते हैं और इन्हीं चीज़ों को लेकर के वो बाहर के मार्केट में जो सरप्लस अमाउंट है उसको बेच देते हैं, जबकि जो गरीब किसान है उसके पास ऐसा कोई भी चॉइस नहीं होता है. जो लेबर हैं, लेबर वो वर्क हुआ जिसके पास अपनी ज़मीन नहीं है, जो दूसरों की ज़मीन पर काम करते हैं. सो दीज लेबर्स वर्क ऑन दी बिग फार्मर्स लैंड, बट द पॉइंट इज़ दे हैव अ वेरी लेस नेगोशिएशन एंड दे आर बाउंड टू वर्क अंडर दी कंडीशंस विच आर मेड बाय द लैंडलॉर्ड्स. दे आर वेरी पुअर, दे डोंट हैव एनी अदर सोर्स ऑफ इनकम बिकॉज दे आर अनस्किल्ड टू. राइट नाउ अपार्ट फ्रॉम द farming activities, there are some non-farming activities which are performed actively, including their dairy production. Those who have cattle, they used to drain the milk and send it in the big markets and they gain the money. Some small scale manufacturing units are also in Palampur where people are dependent and they are gaining a good amount of money out of it. Then there are some entrepreneurs also who have taken initiative to set up a different sort of institutions, and they are working on to make this place more productive. Now if we'll compare the whole scenario in the broader aspect, or if we'll take the whole scenario in the Indian aspect, we'll get to know that here in India we have a better transportation so that we can import and export easily. We have a better infrastructure. By doing that we can easily produce our goods in a larger span, in a larger amount, plus to meet the disparity of land, government is working to make it even. Okay, so this is the end of the chapter. Thank you.